हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। अभी मैं आपको एसएसडी लगाने का तरीका बता देता हूँ। ये किस तरह लगती है इसके अंदर। ये पहले वाली जो हार्ड ड्राइव है, इसकी तार जो है आपने हार्ड ड्राइव 1 पे कर देनी है। ये हार्ड ड्राइव 0 की है, ठीक है। इसके अंदर ये देखें जी, ये एसएसडी है और आप इंटेल और ए डेटा वगैरह या सिलिकॉन पावर इस तरह की एसएसडी लगा सकते हैं जो अच्छे ब्रांड है। ये देखें, ये पहले वाली हार्ड ड्राइव है। इसके अंदर ये देखें, ये लगी हुई है, इसकी तार वगैरह लगी हुई है इसके अंदर। और ये देखें, ये यहाँ पे एसएसडी लगाने की इसकी जगह है और इसको यहाँ लगा सकते हैं। और हर कंप्यूटर में आजकल एसएसडी लग रही है और ये बहुत अच्छी चीज़ है। इससे सिस्टम की स्पीड बहुत अच्छी हो जाती है और स्लो भी नहीं होता सिस्टम। कोई भी आप काम कर रहे हो उसमें मसला मसाइल नहीं आता, ठीक है। ये एसएसडी हमने लगा दी है। आपने ये याद रखना है कि इसके अंदर हार्ड ड्राइव 0 पे जो है एसएसडी आनी चाहिए। ये एसएसडी है, हार्ड ड्राइव 0 की तार है, ठीक है। ये है 1 SATA 1। ये SATA 1 जो है ये हार्ड ड्राइव पे लगेगी। अगर दो आप लगाते हो, एक एसएसडी और एक हार्ड ड्राइव भी। उसके बाद जो दूसरी पोर्ट्स हैं, आपने हार्ड ड्राइव 0 पे जो है विंडोज़ करनी है। वो हार्ड ड्राइव 0 एसएसडी है, उस पर आपने विंडोज़ कर देनी है, ठीक है। और दूसरी जो है वो नंबर 1 पे लगेगी। फिर इसी तरह नंबर 2, 3, 4 इस तरह है। बाकी आप जैसे भी जितनी मर्ज़ी लगाते जाएँ, उसका कोई मसला नहीं। हार्ड ड्राइव 0 पे रहनी चाहिए, सही है। नहीं तो ये एरर देगा F1 का और आपकी विंडोज़ भी नहीं चलेगी और दूसरी हार्ड को डिटेक्ट कर लेगा, ठीक है जी। शुक्रिया।